तो बोल रहे थे कि तुम्हारे पास घोड़ा है। झूठे पिग्गू पंडा, मैं कभी नहीं बोलूंगी तुमसे। मम्मी मम्मी, पिग्गी ने कहा कि तुम्हारे पास घोड़ा नहीं है। ठीक है पिग्गी, ठीक है पिग्गू, अभी चलो मैं तुम्हारे लिए घोड़ा बनाती हूँ। दोस्तों, मम्मी ने 3 दूध वाले डब्बे को इस तरह टेप से लपेट दिया है, पेपर बोर्ड को भी काट लिया है और इस तरह इसको चिपका रही है और पिछवाड़े में दूध के 2 डब्बे को पाइप के साथ चिपका दिया है और उस पे पुराने स्वेटर को चिपका दिया है। वाह दोस्तों, ये घोड़ा तो सच में बहुत अच्छा है जो झूला भी झूलाता है। पिग्गू पिग्गू, मुझे भी झुलाओ ना प्लीज, इस झूले पर मुझे भी झूलना है। अच्छा चलो जल्दी से बताओ, 3 2 कितने होते हैं? 5। चलो कान पकड़ के जल्दी जल्दी ना, अब चुपचाप यहाँ से भाग जाओ। मैं मतलब लोगों से दोस्ती नहीं करता। आपको क्या लगता है दोस्तों, मुझे पिंकी को घोड़े पे